हेलो दोस्तों, नॉलेज कॉर्नर में आपका स्वागत है। तो रेलवे की तरफ से साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे नागपुर डिवीज़न में अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकाली गई है। इसकी ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। मैंने इससे रिलेटेड एक कंप्लीट वीडियो अपने चैनल में डाला है। अगर आपको कंप्लीट वीडियो देखना है तो नीचे स्क्रीन पर एक एरो आ रहा है, वहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आप डायरेक्ट उस वीडियो में एंटर कर जाइएगा, जहाँ पर मैंने 1 बाय 1 सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर कर रखा है। इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी दोस्तों तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना होगा, बस एक सब्सक्राइब और चैनल को लाइक करना होगा।